राधे राधे। तो कैसे हैं आप लोग? मैं हूँ राव साहब, मल्टी ब्रांड ट्यूबलाइट टेक्नीशियन, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यादव प्रदर्श WDN। ये जो बाइक देख रहे हैं हीरो स्प्लेंडर आई स्मार्ट 2015 मॉडल है। प्रॉब्लम क्या है, इंजन से आवाज़ आ रहा है, अचानक चलते चलते आवाज़ आ गया है। तो चलिए साउंड सुनाते हैं। ये इंजन का साउंड है पूरा। फुल इंजन का काम करना पड़ेगा। इसका क्रैंक बैरिंग और कनेक्टिंग रॉड वगैरह डैमेज हो गया है, इसके वजह से इतना आवाज़ कर रहा है। तो चलिए फटाफट खोल के दिखाते हैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है। इस गाड़ी के इंजन में साउंड था एक क्रैंक का। देखिए ये क्रैंक पूरा अप डाउन कर रहा है। इसी का इंजन में साउंड था, क्रैंक और पिस्टन का। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।